हेलो गाइज, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आप देख रहे हो देसी शौकीन। ये लूना का साइलेंसर ठीक करवा कर ला रहे बड़ो चल ले यार। ये लूना इसमें आज साइलेंसर फिट कर देंगे, कैसे भी करना हो। आज इसका साइलेंसर रेलवे स्टेशन पर कुछ सामान लेने आए थे भाई को। लवीश मेरे साथ है। ये तो हम आपको कर लगे। हाँ ये तो ओनली कट जगह ये यहाँ तक कट के है। ये यू वाला इसमें सेट हो जाएगा, यही इस वाले में यू इसमें सेट करना, यू वाला इसमें सेट करना। तो बसन हम आएंगे चलिएगा इधर बताओ ना पर गाइस यार नाल इतनी गर्म है जो किसी को देगी ना ऐसे करेगा जो कोई बोल लगा उसके पिछवाड़े में सर गया था। यही देखे पर मेरे को दूर रख दवा पानी पता से भी खा लिए, अब चल दिए घर की ढबको। ओ भाई ने माया केड़े चला शुरू कर दे। नहीं देना हां महंगा ना है बंदे है ओ भाई मारो मुझे मारो ले अब इसे फोड़ दूंगा ले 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 फाइनली गाइस घर पहुंच गए थे। लूना की वॉशिंग करनी थी, कर नहीं पाया ना साइलेंसर सेट कर पाया। ये साइलेंसर सेट नहीं हो पा रहा। देखो आप भी जो इसमें यहाँ वो पत्ती लगनी थी वो इसमें यहाँ कुछ सेट होकर लगनी थी। ये वह यहाँ यूरिनू हो जाता तो यहाँ पे है स्पेस कम, ये वाला स्पेस कम है। अभी यहाँ तक कटवाया कर थोड़ा आगे करवाना पड़ेगा। तो इसका जब साइलेंसर सेट हो जाएगा, जब इसकी वॉशिंग होगी। वैसे तो इसका साउंड बहुत तगड़ा है। गाइस जी मैंने साइलेंसर वैसे सेट करके देखा, आप इसका साउंड चेक करो कैसा है। शंभू तेरी माया वैसे पकड़